तो मैं हूँ अवैस और आज आप देख रहे हैं टोर्नेडो। और आज मेरा गला ख़राब है क्योंकि मेरा तबीयत ख़राब है और आज मेरा रोज़ा भी है। इस वजह से मैं आज वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको दो एप्लीकेशन इस गेम खेलने के लिए WWE ऑल स्टार सिर्फ 60 MB में खेलने के लिए आपको दो एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेनी होंगी, जिनका नाम है Z आर्चीवर एक का नाम है Z आर्चीवर और एक का नाम है PPSSPP एमुलेटर, ये वाला। बस इसका गोल्ड वर्जन पड़ा हुआ है, लेकिन मैं इसको इस तरह से डाउनलोड नहीं करूँगा। आपने Z आर्चीवर को खोल लेना है, इधर आपने फ़ाइल रखी हुई है, आपने उधर चल जाना है। इस तरह की फ़ाइल आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में। आप इस पर क्लिक करना है, क्लिक करके एक्सट्रैक्ट है दूसरा वाला बटन प्रेस कर लेना है। थोड़ा सा टाइम ले रही है एक्सट्रैक्ट होने में, हम थोड़ी देर सब्र कर लेते हैं। तो यहाँ पे आके हमारी फ़ाइल एक्सट्रैक्ट हो जाती है, जो 115 MB की फ़ाइल थी एक्सट्रैक्ट हो गई है। हम बाहर आएंगे, PPSSPP गोल्ड वाला ये जो एक एप्लीकेशन थी डाउनलोड करने को कहा था, मेरे पास गोल्ड है, आपके पास सिल्वर होगी। जब आपने बाय नहीं की होगी तो ठीक है, आपने इसको क्लिक करना है, ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद जिधर आपने गेम रखी हुई है आपने उधर चल जाना है। और अब थोड़ी देर गेम प्ले एंजॉय कीजिए। सॉरी, लेकिन ये वर्कआउट वाला जो पता नहीं क्या आ रहा है, एक एरर है ये। अगर आप पहली बार गेम खोलते हैं तभी आता है, बहरहाल अगर अगली बार नहीं आएगा, क्योंकि ये वन टाइम ही होता है, अगली बार मुश्किल ही होगा आएगा। थोड़ी देर गेम प्ले एंजॉय कीजिए।